दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। मैं हूं सूर्या और आप देख रहे हैं मेरा चैनल यूट्यूब सूर्या मारवाड़ी ब्लॉग। आज मैं आपको बताऊंगा जो यहाँ पे बिंदाई होती है, जो मैंने एक बार आपको बताया पहले वीडियो के अंदर, जो हम खोद रहे थे। आज एक मशीन से अपना बिंदाई खोदते हैं, वो वाली मशीन आज आई हुई है हमारे पास वाली खान में। तो अभी आपको बताता हूँ, आप देखिए ज़रूर। भाई ये लगी हुई है मशीन इधर, अभी जस्ट ये अपने एक्शन में आई है और अभी यहाँ पे बिंदाई खोदेगी। पत्थर काफ़ी ज़्यादा हुआ, आप देखना पूरा ये स्टार्ट हो गई। देखो ये काफ़ी फास्ट तेज़ी से खोदती है बिंदाई। यहाँ पे आएगा वो कचरा जो पत्थर से होता है ना, पाउडर, पत्थर पीसने के बाद जो कचरा निकलता है वो वाला। ये देख लो भाई, इतना बड़ा पत्थर है। देख लो, कम से कम 40 फीट की हाइट में, 30 से 40 फीट की हाइट। ये ऑटोमेटिक मशीन है जो अपने आप बिंदाई करती है। देखिए कितनी फास्ट रॉड अंदर जा रही है। करीबन 1 मिनट नहीं हुआ उससे पहले ये देख लो खोद की दौड़ है। सेकंड और के अंदर लग रही है। एकदम सीधी रोड खोद। काफ़ी हाइट में बन रहा है, इसलिए मजबूर, जैसे हम लोगों ने पहले वीडियो में आपको बताया था, ऐसे खोदने में दिक्कत होती है, इसलिए मशीन खोदना चाहिए। हाँ, कितने फुट रही है वो? कितने फुट रही है? 17 फुट। पूरी गाय हेड बनी, 30 दल मारने का 25 फुट। ये गाइस यहाँ पे पड़ी है 25 फुट लंबी रॉड। अब 10 फुट चल रही है, उसके बाद में 17 फुट, इसके बाद में 25 फुट की चलेगी। इधर से ऐसा एंगल है मशीन का, इस तरह की मशीन है। ये यहाँ पर ये कचरा आता है जो इस रॉड के अंदर से निकलता है ना, पत्थर पीसने के बाद। कैसी लगी इस मशीन का काम, कितना ईजी है आप देख सकते हैं।
कचरा हटा रहे हैं। LT4 लगा हुआ है, इससे आगे भी और बनवाएंगे। ये है महेश विजयगढ़, अजीज मित्तल मेरे फ्रेंड। चार रोड फिक्स हुई है, 5 स्टार इस एंगल से देखिए कैसे है। ये देखिए रोड कैसे खड़ी करते हैं। सामने भाई ने पैर दिया है, ये 17 फुट हाइट में देखो। भाई खाटा करो बता दिए थोड़ा खोल दो घंटी ठोक दो। रोड निकाल रहे हैं दूसरी। ये 10 फुट बन गया और साइड में। अभी 17 फुट वाली रोड पे देखिए, इसके अंदर देख सकते हैं आप। इसके बाद ये वाली रोड मेरे बार भारी रोड होने की वजह से 2 दिन डाल रहे हैं, 2 दिन निकाल रहे हैं। तो गाइस कैसा लगा आपको ये हमारा काम, जहाँ पे मैं काम कर रहा हूँ इसी जगह पे ये ढलाई हो रही है मशीन ऑटोमेटिक।
वीडियो आपने अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दो, शेयर कर दो और कमेंट कर दो। आगे भी अगर वीडियो देखना